କଣ କହୁଛି ସେ? ଏଠୁ ଗଣ୍ଡଗୋଳ ହଉଛି। गाड़ी नहीं जाते सर। किसी को पता ये 2005 में बनाया। इधर गुलमर्ग कोई लोकल पॉपुलेशन नहीं है। गुलमर्ग जो है ना ये बॉर्डर एरिया पड़ता है। ये दो हिस्सों में डिवाइड आता है, जैन की टूरिज्म के अंदर आता है, सोल्जर लोग के अंदर। यहाँ पे जो होटल वगैरह है ना ये लीज पे है 90 ईयर के लिए। अच्छा, कितने इयर्स के लिए? और ऑप्शन होता है। ठीक है, तो उधर से आगे फिर चेंज करना पड़ता है ट्रॉली। सेकंड फेज जो है 18 मिनट का राइड है, 14,500 फीट पे जाता है। मैदान मंथ आप मई में आ जाओ। आप यहाँ पे गुलमर्ग में आप 101 किस्म का फूल है। गुलमर्ग ये गंडोला भी वर्थ रहता है। ये जो आप ये घर देखते हैं ना, यहाँ पे शेफर्ड समझते हैं जो भेड़ बकरियां पालते हैं। समर में यहाँ पे आता है, उनका भेड़ बकरी का पालन होता है यहाँ पे। जब बर्फ पड़ता है यहाँ पे, ठंड बढ़ जाता है, ये लोग यहाँ से वापसी के लिए निकलते हैं। अच्छा, आप जो ये ट्रीज देखता है ना, पाइन फॉर देवदार, श्रीनगर डल लेक में आपने बोर्ड देखा होगा, इसी ट्रीज का बनता है। जितना ये पानी में रहता है ये स्ट्रांग होता जाता है। और ये ट्री काटना अलाउ नहीं करते। एक एक ट्रीज का 4-5 लाख का कीमत। ग्रीन गोल्ड होगा ये जंगल में हाथी ऊंट के बगैर हर एक जानवर है। हाँ, बट इंसान से खतरनाक कोई जानवर नहीं है। हाँ, यहाँ पे एप्पल ट्री वो सब नहीं है। जैसा आप एप्पल का ट्री वगैरह देखना है, यहाँ से नीचे हम जहाँ पे रहते हैं टंगमर्ग में, टंगमर्ग से नीचे आपको एप्पल का गार्डन मिलेगा ही मिलेगा। गुलमर्ग में कोई लोकल बस्ती वगैरह विलेज है ही नहीं। गुलमर्ग ये बॉर्डर एरिया पड़ता है। आप पीर पंजा रेंज में यहाँ पे घूम रहा है। डिस्ट्रिक्ट बारामूला सुना होगा। आप बारामूला घाटी में घूम रहा है। उधर है, हम इधर आ गए। आप बारामूला ही घाटी में समझो घूम रहा है यहाँ पे। अच्छा।